हाय फ्रेंड्स मु बोललाम आपन को मो चैनल स्वागत करछि। फ्रेंड्स आसंतु आज ढेंकीकोट सेकेंड हैंड बाइक आदित्य मोटर्स रे जहाँ भी कलेक्शन रही समस्त कलेक्शन आज रिव्यू नहीं जावा। देखुंत ये हूँ आदित्य मोटर्स ढेंकीकोट मार्केट रही आपण देखिपे एत सारा बाइक कलेक्शन रही भितर गोटे बढ़िया बाइक कलेक्शन रही R15 बहुत बढ़िया आ गोटे बुलेट रही। आज रिव्यू रे डिटेल्स देखा ता पूर्व आपण को गोटे रिक्वेस्ट करुँची आपन जब मो चैनल नुआ अच्छा चैनल को सुनिश्चित भाव सब्सक्राइब कर रखिए सहित ऑल बेल आइकन को प्रेस करेंगे जहाँ भी आदित्य मोटर्स मु अपडेट देवी आपण मैंने निश्चित भाव में आगुआ इनफॉरमेशन पाई स्टेप नहीं पारे। तो आसतु आम ओनर को सहित कथा ता सहित कौन केमती गाड़ी गुड़िक रेट अच्छी आउ ता सहित केते वैलिडिटी रही से भी समझे जाणवा। तो गोटे गोटे बाइक रिव्यू करवा। तो ता पूर्व गोटे आपण को ये लोकेशन टे कही रखुची आदित्य मोटर्स आपण मैंने जदि केन्दुझर मार्केट रू आसबे NH20 रे घटगाँ आड़ को तेबे जस्ट 35 किलोमीटर्स डिस्टेंस पाइबे आपणकर राइट साइड रे। आ जदि घटगाँ आड़ आसती घटगाँ तारिणी आड़ आसती केन्दुझर आड़ को NH20 रे आपने पाइबे जस्ट 14 किलोमीटर डिस्टेंस रे ओनली 40 किलोमीटर डिस्टेंस से आदित्य मोटर्स को पाइबे NH साइड रे आपणकर जस्ट लेफ्ट साइड रे पड़ो। देखुं ये हूँ आदित्य मोटर्स NH साइड रे NH20 साइड रे रही एत सारा कलेक्शन रही प्रत्येक बाइक को आज रिव्यू करनवा। दुर्गा पूजा ऑफर भी रही आसतु आदित्य मोटर्स को प्रथम आसतु गोटे हाइलाइटेड गाड़ी R15 को देखा तार आउटलुक टे देखी नियंतु बढ़िया अच्छे कौन स्क्रैचेस फ्राचेस ना बा एक्सीडेंटल डैमेज आदौ ना। देखुं बहुत बढ़िया अच्छी माने तार पिकअप बहुत भल अच्छी देखुं तार आउटलुक बढ़िया कंडीशन अच्छी कौन सी आपने स्क्रैचेस पाइबेनी बढ़िया सिस्टम रे अच्छी गाड़ी। तार नंबर प्लेट देखी नियंतु OD 09U7039 अच्छी आपण मैंने RTO एम्पोरियन आप साइज सर्च कर देखने यार वैलिडिटी केते फास्ट ओनर कि सेकंड ओनर एटा केते वर्षर हम 4 वर्षर हम आ फास्ट ओनर अच्छी 4 वर्षर गाड़ी फास्ट ओनर अच्छी। यार रेट रखिंट 1,10,000 1,10,000 कराई ओनली आस्किंग प्राइस आपण मैंने अंडर टेबल नेगोशिएशन करें। आसतु ए आदित्य मोटर्स को डिस्काउंट रेट सहित R15 को पातु। देखुं बहुत बढ़िया है कौन स्क्रैच नहीं स्क्रैचलेस गाड़ी आपण मैंने पाइबे बहुत बढ़िया अच्छी। आसतु ए आदित्य मोटर्स को आ पातु गोटे R15 ता सहित दुर्गा पूजा ऑफर भी पातु। नेक्स्ट आसतु देखा गोटे बाजाज डिस्कवर देखुं मेरून कलर बाजाज डिस्कवर तार आउटलुक टे देखी नवा। देखो तो यार आउटलुक बहुत बढ़िया अच्छी ये भी जेहेतु सेकेंड हैंड गाड़ी टिके जस्ट कलर फेड होती ना आउ सब ठीक ठाक कंडीशन अच्छी। आग पछ टायर भी बहुत बढ़िया अच्छी। नंबर प्लेट देखी दिंतु OD 09D5564 अच्छी आप RTO एम्पोरियन आप साइज सर्च कर तार वैलिडिटी जान ने। देखो तार आउटलुक देखो फ्रंट रे डिस्क ब्रेक रही बहुत बढ़िया माने कंडीशन रही गाड़ी। यार कॉस्टा मात्र 22,000 रखिंट ओनली 22,000 रे आपने पाइबे ये गाड़ी। बास्केट फास्केट सब लगी फुल एक्सेसरीज अच्छी माने पिकअप रे गाड़ी अच्छी आप आसबे इजिली टेस्ट ड्राइव कर। देखुं ये बजाज डिस्कवर बहुत बढ़िया कंडीशन अच्छी। तो यार आउटलुक तो देखिले रेट भी जानिले आप ओनली 22,000 रे बहुत बढ़िया ऑडी नंबर आपने 22,000 टकर पाई पुणी से भी किसी अधे निहाती दुर्गा पूजा ऑफर रही। आपने आसतु आदित्य मोटर्स को आ पाइबे एमती गाड़ी बहुत सस्तार बहुत सुविधार। नेक्स्ट आसतु गोटे देखा हीरो एक्सट्रीम देखुं ब्लू कलर ये भी बहुत झाकास होती गाड़ी बढ़िया होती। देखु आपण आसतु निजे टेस्ट ड्राइव कर देखु जहाँ भी माइनर रिपेयर लगे माने जहाँ भी माने दरकार तार आवश्यकता अनुसार निजर गैरेज अच्छी निजर ओन पार्ट्स रही सर्विस सेंटर रही निजे भी सी माने सर्विस दे पारे इजिली आपण माने ताकू माइनर रिपेयर करके नहीं पारे गाड़ी को। जदि 200cc हीरो एक्सट्रीम दरकार आसतु आदित्य मोटर्स को आसतु आ पातु गोटे बढ़िया गाड़ी। नंबर प्लेट तो आप देखने आउ थे देखी दिंतु OD 09N5699 अच्छी। यार कॉस्टा ओनली 40,000 रखाई 40,000 मान 40,000 आपने इजिली पाइपर गाड़ी को। नेक्स्ट आसतु गोटे आपाची देखिया पूरा ब्लू कलर रही डीप ब्लू रही आ सहित ये 4V मॉडल आपाची 4V मॉडल गोटे देखो बहुत बढ़िया अच्छी। ये भी स्क्रैचलेस गाड़ी कौन सी स्क्रैच फ्राच है बढ़िया अच्छी। आपने आसतु
टेस्ट ड्राइव करेंगे ताकू भल भाव देखिए इंजिन साउंड फाउंड सब देखिए जहाँ भी जब प्रोब्लेम बाहर आपण मैंने निजर मिस्त्री अच्छा बढ़िया बढ़िया मिस्त्री सब रही गैरेज बहुत बड़ अच्छी ऑल बाइक रो सर्विस दौरान ऑल बाइक रो ऑल मॉडल रो पार्ट्स भी मिल पारे तेणु असुविधा किसी नहीं आसतु आपंकर जहाँ भी प्रोब्लेम रहा भी माइनर प्रोब्लेम थी सब तक आपको सॉल्व करके ऑन द रोड बढ़िया से गाड़ी बनईकी देवे से तो देखुं टायर दीटा जाक बढ़िया पूरा नुआ अच्छी एकदम नुआ गाड़ी कहले चले आपण मैंने नंबर प्लेट देखिक जानीपे ओडी 09S5973 अच्छी केन्दुझर नंबर अच्छी एस सीरीज अच्छी ओनली 1.5 वर्षर गाड़ी 1.5 वर्षर गाड़ी आपण मैंने पाइपार ओनली 65,000 65,000 आपण मैंने पाइबे आपाची को आसतु आदित्य मोटर्स को डेरी करूँ 65,000 गोटे 4V RTR 160 पाइबे इजिली बहुत कम रेट अन्यान्य मोटर्स रू बहुत कम रेट मुझे जहाँ देखुची यहाँ गोटे पीस रही माने आपण मैंने ओनली 65,000 पाइपार गोटे आपाची देखुं बढ़िया कलर माने ब्लू कलर अच्छी आ सहित भल रेट भी रही 65,000 से भी पुणी नेगोसीएसन प्राइस रे जबरदस्त नेगोसीएसन आसतु दुर्गा पूजा ऑफर भी रही सहित आपरे माने 1.5 वर्षर गाड़ी 65,000 पाँच बहुत बढ़िया अच्छी नेक्स्ट आसतु आ गए देखिए आभेंजर देखुं आभेंजर बाजाज आभेंजर ये धला कलर टिके हांडी रे माड़ होती चेपा ना आउ सब ठीक ठाक कंडीशन अच्छी आउ सीटा टिके जस्ट सीट कवर लगेकी देवे सब कंडीशन बढ़िया अच्छी तो चलते टी नंबर प्लेटा देखीदे देखो ये बाजाज आभेंजर को तार भी आग पछ टायर बहुत बढ़िया कंडीशन अच्छी नंबर प्लेट देखी दिंतु ओडी 09N648485 अच्छी ये भी बढ़िया कंडीशन अच्छी मस्त अच्छी बाजाज आभेंजर ये ओनली 55,000 रखाई माने 55,000 टकर आपने बाजाज आभेंजर पाइबे गोटे आदित्य मोटर्स से बहुत बढ़िया कंडीशन अच्छी आसतु आदित्य मोटर्स को डिस्काउंट रेट रे पातु निहाती प्राइस रे नेगोसीएसन रहिबो देखिले गोटे बाजाज आभेंजर बहुत बढ़िया अच्छी जोटा कि 55,000 मात्र कस्ट रखाई नेक्स्ट आसतु गोटे यूनिकॉर्न देखु यार रेटा भी बहुत कम अच्छी बहुत मात्रा रे कम अच्छी आग पछ टायर भी बहुत बढ़िया अच्छी एकदम टपा टप कंडीशन अच्छी टी भाइजर रे माड़ होगी फाटी जाइए अवश्य यहाँ आपको चेंज भी कर दि जाव आसतु चेंज करें मस्त कंडीशन थी ये यूनिकॉर्न आपको ओनली 25,000 मिल जाऊँगी 25,000 कस्ट रखाई आईटा को भी आपने नेगोसीएसन रेट रे पाइपर आसतु ये आदित्य मोटर्स को नेक्स्ट आसतु देखा गोटे पल्सर देखुं 125 पल्सर आपड़ी नापी चाहूँगी आसतु ये पल्सर बर्तमान आवेलेबल अच्छी आदित्य मोटर्स रे देखुं तार आउटलुक बहुत बढ़िया कंडीशन अच्छी कौन स्क्रैच नहीं कि डैमेज नहीं आग पछ टायर भी मस्त कंडीशन रही तो मिरर फिरर सब सेटिंग होगी रही ऑल एक्सेसरीज पूरा फुलफिल होगी रही पछ टायरटा देखूँ एकदम नुआ लगी बढ़िया कंडीशन थी ये 125 पल्सर आपको मिल जाऊँ ओनली 55,000 आपने पाइबे पल्सर को आसतु ए आदित्य मोटर्स को डिस्काउंट रेट रे आपने पातु ये गाड़ी को देखुं नंबर प्लेट ओडी 09U2811 अच्छी बहुत बढ़िया कंडीशन थी ये पल्सर आपको मिल जाऊँ ओनली 55,000 से भी आपने अंडर टेबल नेगोसीएसन पाइपर मस्त है गाड़ी ये पल्सर देखुं कौन एक्सीडेंटल डैमेज नहीं भाई बहुत बढ़िया कंडीशन अच्छी आ बहुत कम रेट रही आसतु थे फिजिकाली विजिट करके देखूँ जहाँ भी गाड़ी रही हेवी गाड़ी रही हेवी बाइक्स उपरे आपने बहुत कम रेट रे पाई पाते नेक्स्ट आसतु गोटे देखा ड्रीम योगा ये भी बहुत बढ़िया कंडीशन अच्छी ओडी नंबर रही तो यार आउटलुक टी देखी दिंतु कौन तो एक्सीडेंटल डैमेज चांस ही नहीं देखा जाऊनी बहुत बढ़िया कंडीशन अच्छी सेकेंड हैंड हिसाब से फेडेड अवश्य लगे तो यार रेटा बहुत कम रही आग पछ टायर भी बहुत बढ़िया कंडीशन अच्छी ये आपण को मिल जाव ओनली 30,000 30,000 ओडी 09E9457 अच्छी आपने जदि यार एज जानापी चाहूँगी भैलिडिटी जानापी चाहूँगी RTO M-Poriborn आप साहाଯ୍ୟରେ आप लॉगिन करके जानीपारे जे यार भैलिडिटी केते रही बहुत बढ़िया कंडीशन अच्छी आपने आसतु आदित्य मोटर्स को आउ देखो बढ़िया बढ़िया गाड़ी मिल पाँच ओडी नंबर भी आप 30,000 मिल जाऊँगी बहुत कम रेट रे तापर देखो होंडा ट्रिगर गोटे अच्छी होंडा ट्विस्टर आज्ञा होंडा CB ट्विस्टर ये भी बहुत बढ़िया कंडीशन अच्छी ये बहुत कम रेट अच्छी जोटा ओनली 20,000 20,000 टकर आपने पाइबे होंडा ट्विस्टर ये बढ़िया कंडीशन अच्छी आसतु ए आदित्य मोटर्स को पाँच गोटे होंडा ट्विस्टर बहुत कम रेट रे 20,000 स्टार्टिंग 20,000 रोचे
तापर आसतु गोटे बढ़िया देखा गाड़ी बुलेट रॉयल एनफिल्ड बुलेट नाला कलर देखुं रेड कलर गॉर्जियस कलर बढ़िया लगी किंतु पछ सीटा खोल दिखाई से लगिज तो देखु डबल सीटेड वाला थिबा ए बुलेट आपण को मिल जाऊँ 85,000 ओनली 85,000 आपण गोटे बुलेट पाइपर आदित्य मोटर्स ऑडी 152100 अच्छी 85,000 ओनली यार कॉस्ट रही आसतु आदित्य मोटर्स को डिस्काउंट रेट रे पातु ए बुलेट को देखुं तार हुईल गुड़ाक केमती माने बहुत बढ़िया गोटे डिजाइन हुईल लगी आपण मैंने ए बुलेट रेयर हुईल थिबा ए बुलेट पाइबे एथर तो बढ़िया बढ़िया कंडीशन बुलेट आसुची फिर भी देखो ए बुलेट्र कॉस्ट अनुसार यार से भी डिस्काउंट हम रनिंग होती देखो 17,000 मोटे 17,000 किलोमीटर रनिंग होती कारण बुलेट तो बेसी रनिंग हुए कारण टे तेल अधिक पीए बोलिकी सी या रनिंग करने कि चाहती नहीं शौक रखापी जो रखिए बुलेट रॉयल एनफिल्ड गोटे रेड बुलेट आपने पाइबे ओनली 85,000 आसतु आदित्य मोटर्स को नेक्स्ट आसतु देखा ए पल्सर तो बुकिंग होटा को आम देखानी बुकिंग होती आपण मैंने आसिया पूर्व ये बुकिंग कर दिगला नेक्स्ट आसतु गोटे देखा आउ गोटे 25,000 गोटे महिंद्रा सेंचुर गोटे गाड़ी मिल पार्टी ये भी 25,000 ये भी आपको लेस करके दिज्व ओडी 09 FF499949 अच्छे ये बढ़िया कंडीशन अच्छे नेक्स्ट आसतु गोटे ओआर मॉडल देखा ये भी 20,000 टकर आपको मिल जापर बहुत बढ़िया कंडीशन अच्छी सेपटे गोटे पल्सर अच्छी चलती देखीदे देखो सेपटे गोटे पल्सर अच्छी 150 ये भी बढ़िया कंडीशन अच्छी आसतु यार रेट फेट फिक्स होनी आप आसवे आउ देखिए ताकू केमती कौन रही टेस्ट ड्राइव करेंगे आतापर बुकिंग करेंगे यहाँ गोटे स्प्लेंडर प्लस अच्छी देखो स्प्लेंडर प्लस भी बहुत कम रेट्रे मिल आपको जेहेतु गोटा वार मॉडल रही ताले कम रेट्रे आपरे से 20-25,000 भितर निहाती स्प्लेंडर प्लस को पाइपर आर जो गैरेज अच्छी आपको ऑल माने ऑल कंडीशन करके ऑन द रोड आपको पारे गाड़ी बढ़िया बढ़िया गाड़ी सब रही बहुत कम रेट्रे रही किंतु हेवी बाइक्स रही माइलेज बाइक हिसाब से गोटे पीस रही जोटा कि ड्रीम योगा 30,000 टका रही आउ सब हेवी बाइक्स रही आउ कम दाम सब हेवी बाइक रही आपण मैंने देखिले आदित्य मोटर्स जहाँ भी कलेक्शन थिला सबू तक मुझे रिव्यू करके आपको देखली आदित्य मोटर्स आउ गोटे भी तांकर रखी विभाग जोटा कि इलेक्ट्रिक बाइक स्कूटी भी मिलूँ इलेक्ट्रिक साइकेल भी मिलूँ आपण मैंने जदि आसबे फिजिकाली विजिट करेंगे साइकेल भी पाइबे आउ स्कूटी भी पाइबे ओनली 50,000 टकर स्कूटी बहुत कम रेट्रे रही आसतु आदित्य मोटर्स को आउ ढेर सारा सुविधा सुजोग नियंतु देखुं ये हूँ आदित्य मोटर्स बैनर आउ तांकर कांटेक्ट नंबर भी यही बैनर आप कलेक्शन करेंगे तो आज वीडियो जमती भी लागू निश्चित गोटे लाइक देवे रोचे पुणी देखा गोटे नेक्स्ट वीडियो रे गोटे दमदार वीडियो रे आपण सहित देखा रोचे फ्रेंड्स बाय।